सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मेरी जो दूसरी बाइक है ब्लैक वाली, आज उसके ऊपर थोड़ा कारनामे करते हैं। वो ना चलते चलते बंद हो गई है और स्टार्ट नहीं हो पा रही है। मैं आपको दिखा देता हूँ कि वो यहाँ पर आ रही है। जैसे कि अभी मैं स्विच किल ऑन ऑफ करता हूँ, उसके बाद अगर उठाता हूँ तो बिल्कुल नहीं उठा रहा है। पहले कुछ चला रहा था, बिल्कुल नहीं कर रहा है बिल्कुल। अभी ये उठाए तो ये हो गई इसकी बंद। तो यहाँ तो इसकी बैटरी की प्रॉब्लम आ सकती है, यहाँ तो आ सकती है इसकी कोयल की, जो यहाँ पर हमारे डलती है कोयल। वायरिंग ये गई है, लेकिन वायरिंग अभी तो यहाँ पर लग रहा है मेरे को कि शॉर्ट हो चुकी है, जिसकी वजह से हो सकता है। पर मैं एक बार इसकी बैटरी निकाल के देखता हूँ। बैटरी से मैं चेक करूँगा कि इसकी बैटरी में कोई प्रॉब्लम नहीं है या बैटरी चार्ज नहीं हो पा रही है, क्या है वो सब चेक करूँगा। उसके बाद ही हम पता कर पाएंगे कि ये स्टार्ट हो पाती है कि नहीं हो पाती। अब देखिए बिल्कुल ही ज़ीरो हो गया। मुझे लगता है बैटरी का थोड़ा इशू हो सकता है, चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो हम ये सीट खोलते हैं, सीट कवर उतारते हैं। सीट कवर उतारने के बाद ये हमने यहाँ पे सीट कवर उतार दिया है। तो ये हमारा सीट कवर है। सीट कवर यहाँ पर तो कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, ये बिल्कुल ओके है। नट हैं मैंने ढीले रखे होते हैं, तो यहाँ से नट इसके निकाल लेते हैं। दोनों नट निकाल के तो भाई स्क्रू ड्राइवर ले आए हैं। स्क्रू ड्राइवर से हम जो है इसकी खोलिंग कर लेते हैं, ओपन कर लेते हैं इसको। ये दूसरा वाला है, इसका नट है। इसको भी लग रहा है मेरे को कि बैटरी इशू भी हो सकता है, पर एक बार बैटरी इशू को चेक कर लेते हैं। उसके बाद ये मेरा भाई ने इसको तोड़ दिया है। हाँ ये तोड़ दिया, तभी काम नहीं कर रहा है। चलो ओपन कर दिया मैंने। यहाँ पर हो गया, यहाँ पर हो गया। बैटरी हम निकाल लेते हैं। इसको निकालने के बाद हम लगाएंगे इसको चार्ज पे लगाने के बाद देखते हैं कि ये निकलती है। निकालने की कोशिश करूँ, लेकिन एक हाथ से शायद दोस्तों नहीं निकल पाएगी। तो दोनों हाथों से जोर लगाना पड़ेगा। जाम हो गई है, इसको जरा मैं निकाल लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो गाइस हमने स्क्रू ड्राइवर के हेल्प से जो है अपनी बैटरी जो है यहाँ से निकाल ली है। गाड़ी धोई हुई थी, उसके बाद भी लग रहा है कि बैटरी को थोड़ा इशू है। बैटरी को रखते हैं यहाँ पे। ओपन करने के बाद ऐसे है। यहाँ तो एक इसकी बैटरी का प्रॉब्लम आ सकता है, यहाँ आ सकता है यहाँ पर कोयल का। तो इसकी चार्जेबल कोयल होती है, आई थिंक वो भी मेरे हिसाब से जल गई है, क्योंकि इसको बार बार स्टार्ट ऑफ कर रहे थे। उसकी वजह से लगता है कि इसकी जो है स्टार्टर वाली भी ख़राब हो चुकी है। उसकी वजह से जो हमारा यहाँ पर स्टार्टर होता है उसमें कोई दिक्कत नहीं आ रही हो, क्योंकि वो साथ बिल्कुल भी दे नहीं रही थी। बैटरी का भी इशू मेरे को लग रहा है और इसका भी लग रहा है। एक बार हम बैटरी चार्ज करके देख लेंगे, अगर स्टार्ट हो गया तो वेल एंड गुड है, नहीं हुआ तो उसका मतलब कि हमारी जो ये कोयल है इसमें भी दिक्कत आ रही है। तो अगर भाइयों आपको अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आती है स्टार्टर की, तो आपने सबसे पहले क्या चेक करना है, अगर स्टार्ट नहीं हो रही है उसके बाद आपने ओपन करके पहले अपने यहाँ फ्यूज़ देखने हैं, फ्यूज़ चेक कर लेने हैं। यहाँ पर ये सारे फ्यूज़ हैं, ये फ्यूज़ होते हैं हमारे। जो डिटेल होती है हमारी यहाँ पर दी गई होती है। फ्यूल की किल स्विच की जो होती है 7.5 एम्पियर का होता है F7 में। लाइटनिंग, रेडिएटर फैन, फ्यूल पंप, मेन रिले जो होती है कॉन्टैक्ट ECU के साथ होता है। ECU क्लस्टर, मेन फ्यूज़ ये रहा, और ABS का जो मेरा जो है वो यहाँ पर है ECU का। तो इसमें चेक कर लीजिएगा निकाल के। मेरे इसमें मैंने चेक किए थे, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही थी, इसलिए मैंने बैटरी निकाली है। बैटरी मेरी चार्ज नहीं है। बैटरी भी मैं चेक कर लेता हूँ। उसके बाद अगर आपके भी ऐसी कोई प्रॉब्लम आती है, या तो आपका जो ये कोयल होती है इसमें प्रॉब्लम होगी, यहाँ आपकी बैटरी में हो, तो आप ये चीज़ हमेशा चेक कर लीजिएगा। और टाइम टू टाइम इसको जो है चेक करवाते रहिएगा। कि काफ़ी दिन से घटी थी, इसी वजह से जो है इसकी स्टार्ट होने में प्रॉब्लम हो रही थी। उसकी वजह से इसकी जो है वायरिंग में भी थोड़े इशू आ गए थे। रैट जो थे, चूहे थे, वो घुस गए थे उसमें। कहीं कहीं से इसकी वायर जो है कट भी कर दी है, तो उसकी वजह से भी हो सकता है कि इसमें कोई प्रॉब्लम आ रही हो। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो, ये रैट ने यहाँ से भी कर दिया। तो इस तरह इसकी वायरिंग भी थोड़ी सी हो गई है। तो आई होप कि जल्दी हम इसकी नई वायरिंग भी डलवाएंगे। इसके साथ में हमने जो है इसके न्यू पार्ट्स भी मंगवाए हैं। जैसे कि इसकी ये हमारी ग्रिल घूम गई थी, ये भी मंगवाई है मैंने। ये भी नया मंगवाया है एक। उसके बाद इसका ये बैक पैनल का ये टूट गया था, ये भी हमने नया मंगवाया है। और इसके लिए हमने BMW का नया कस्टम मेड मंगवाया है, जो इसके फ्रंट पे लगेगा।
तो जैसे वो आते हैं तो मैं उसके रिगार्डिंग भी आपको एक वीडियो डालूँगा। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। थैंक यू।